हेलो दोस्तों, हमारे चैनल आयुर्वेदिक टिप्स में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको खांसी के लिए एक आयुर्वेदिक प्रयोग बताना चाहूँगा। बताने से पहले दोस्तों, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि यदि आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं हम खांसी के लिए एक आयुर्वेदिक प्रयोग के बारे में। दोस्तों, इसके लिए आपको चाहिए मुलेठी 50 ग्राम, अड़ूसा के पत्ते की भस्म यानी बासा के पत्ते की भस्म 50 ग्राम, नागर मोथा, काकड़ सिंगी, कुलिंजन, ये तीनों दोस्तों आप 10-10 ग्राम ले लीजिए। दोस्तों, ये सभी चीज़ आपको पंसारी के यहाँ बिल्कुल आराम से मिल जाएगी, चाहे आप कहीं से भी इसको ले लीजिए। दोस्तों, अब इन सब को लेने के बाद अच्छी तरह से कूट कर पीस कर इसका आप बारीक चूर्ण बना लीजिए और छान कर किसी शीशी में रख लीजिए। दोस्तों, अब इसकी एक एक ग्राम की मात्रा को दिन में कम से कम 3 बार आप शहद के साथ इसका सेवन करें। इसके सेवन से दोस्तों खांसी का रोग बिल्कुल ठीक हो जाएगा। बहुत जल्द आपको इससे लाभ होगा। पहली ही खुराक से आपको इससे लाभ होने लग जाएगा। बहुत ही असरदार प्रयोग है दोस्तों। तो दोस्तों, बहुत ही आसान प्रयोग है और आपको इससे बहुत लाभ होगा। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगे, आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। थैंक यू।